नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आप देख रहे हैं हमारा चैनल मेडिसिन डायरी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि आगे भी आपको मेडिसिन की जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं सोथरेक्स प्लस सिरप के बारे में। सोथरेक्स प्लस सिरप का प्रयोग कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, किन किन कंडीशंस में इसका प्रयोग किया जाता है, इसको लेने का क्या डोज होता है, इसको लेने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो सोथरेक्स प्लस सिरप के बारे में सब कुछ डिटेल में आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम इसके मैन्युफैक्चरिंग की। तो दोस्तों, सोथरेक्स प्लस सिरप को पील कंपनी द्वारा बनाया जाता है। पील एक बहुत ही अच्छी कंपनी है। ये सिरप 100 ml की पैकिंग में आती है। प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस होती है लगभग 86 रुपये, मतलब मात्र 86 रुपये इसकी प्राइस होती है। ये सिरप आपको मेडिकल स्टोर से आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, ये पील कंपनी की बहुत ही अच्छी सिरप है, आप भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इस सिरप में आने वाले कंपोजिशन की। इसमें क्या क्या कंपोजिशन होते हैं। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, गुआफेंशन, फेनिलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, डेक्सक्लोरफेनिरामाइन और मेंथोल, ये 5 कंपोजिशन इसमें होते हैं। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो होता है वो 15 mg, उसके बाद गुआफेंशन 50 mg, फेनिलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, डेक्सक्लोरफेनिरामाइन 2 mg और मेंथोल 1 mg में होता है। इस सिरप में ये 5 कंपोजिशन होते हैं और इसमें ये डोज होता है। अब बात करते हैं इसके यूजेस की। सोथरेक्स प्लस सिरप को किन किन कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, इसका उपयोग अगर आपको खांसी आ रही हो, जुकाम हो गया हो, कफ जम गया हो या छींके आ रही हो, एलर्जी में भी इसका उपयोग किया जाता है। एलर्जी में भी ये सिरप बहुत ही अच्छा काम करती है। जैसे आपकी नाक बंद हो गई हो, अगर आपका चेस्ट ब्लॉक हो गया हो, आपकी छाती में कफ जम गया हो या जमे हुए कफ को बाहर निकालने में भी ये बहुत अच्छा काम करती है और खांसी से जल्दी राहत भी मिलती है। यह खांसी और कफ की बहुत ही अच्छी सिरप है। अगर आपको भी इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप सोथरेक्स प्लस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं सोथरेक्स प्लस सिरप में जो कंपोजिशन होते हैं, जो इसमें 5 कंपोजिशन होते हैं, वो हमारी बॉडी में कैसे वर्क करते हैं, उनका पाँचों का काम क्या होता है। तो दोस्तों, इसमें 5 कंपोजिशन का जो कॉम्बिनेशन होता है, उसमें सबसे पहले गुआफेंशन। गुआफेंशन जो होता है वो एक एक्सपेक्टोरेंट ड्रग है। ये क्या करता है, हमारे श्वसन मार्ग मतलब नाक की जो नलिका होती है उसमें जो चिपचिपापन होता है उसको कम करता है। उसके बाद एम्ब्रोक्सोल जो होता है वो एक म्यूकोलाइटिक ड्रग है। ये क्या करता है, हमारे सीने में, छाती में जो कफ जम गया हो उसको बाहर निकालने में मदद करता है। और क्लोरफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक ड्रग है, जो एलर्जी जैसे नाक बह रही हो, आंखों से पानी आ रहा हो, छींके आ रही हो, इसी जो कंडीशन होती है इसमें क्लोरफेनिरामाइन जो होता है वो हमको राहत देता है। फिर है फेनिलफ्रिन। फेनिलफ्रिन एक नेज़ल डिकंजेस्टेंट है, जो क्या करता है, हमारे बंद नाक, जब नाक ब्लॉक हो जाता है तो उसको खोलने में मदद करता है। और मेंथोल जो होता है वो ठंडक देता है। खांसी के समय जैसे गले में जलन हो रही हो, ऐसी जो कंडीशन होती है उसमें अपन को राहत देता है, वो काम होता है मेंथोल का। तो दोस्तों, ये हो गया इनका वर्क। ये पांचों कंपोजिशन हमारी बॉडी में कैसे वर्क करते हैं। तो अब बात करते हैं सोथरेक्स प्लस सिरप को लेने का तरीका क्या है, इसको कैसे लेना चाहिए। तो दोस्तों, इस सिरप को लेने से पहले इसको अच्छी तरह से हिला लें, यानी इसको अच्छी तरह से शेक कर लें। इसको आप खाना खाने के बाद या खाने से पहले भी ले सकते हैं। और इसको 10 ml ढक्कन में दिन में 3 बार ले सकते हैं। 10 ml का जो ढक्कन होता है उसको दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम, इसको ले सकते हैं। इसको अपन गुनगुने पानी के साथ भी इसको ले सकते हैं। 3 बार लेने से क्या, अपन को जल्दी राहत मिलेगी खांसी से। ये इसका डोज होता है और जल्दी से जल्दी कफ को भी बाहर निकालने में मदद करेगी। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। सोथरेक्स प्लस सिरप से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं।
अगर आप सोथरेक्स प्लस सिरप का लंबे समय तक सेवन कर रहे हैं तो आपको डायरिया, उल्टी, चक्कर आना, सिर दर्द, नींद आना, भूख में कमी, ये सामान्य साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। वैसे ये साइड इफ़ेक्ट लंबे समय तक रहते नहीं है। अगर ऐसा होता है तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर ले और हमारे चैनल मेडिसिन डायरी को सब्सक्राइब कर ले। आगे भी हम आपको बहुत सारी मेडिसिन की जानकारियाँ देते रहेंगे।